Innovation pays off. नमस्कार, वैभव गिव मी अ कॉल यस्टरडे एंड आस्क मी दैट सर वी वांट टू डू समथिंग फॉर सोसाइटी एंड वी वांट टू हेल्प एंड आई एग्रीड आई कैन नॉट से नो टू वैभव सो आई एम टू शेयर माय थॉट्स ऑन द एजुकेटर्स इन द 21st सेंचुरी इन माय एड्रेस I'm going to use both English and Hindi. I hope my thoughts will give all the listeners some food for thoughts. So, my education happened in the 20th century. I studied from teachers in the 20th century, teachers who were trained in the 20th century. Then I entered 21st century to teach students of the 21st century. I'm teacher of biology, so I'll bring a little bit of evolution into this. So we are basically sitting at the top of the evolution tree, and we evolved as environment changed, so do the organisms, and that's how species got created. Now, if I make it simple, we the teaching community, we are the species on the verge of extinction. Hum khatam hone wale hain. And why do I say so? Because we have not changed with the changing environment around us. And that's where the problem lies. So what are the problems? Well, educators in the 21st century are supposed to be the facilitators. That's what they get to hear in their training sessions. You have to be, you cannot be the sage on the stage. You have to be innovative in the classroom. You need to be child-centric. You need to follow the Bloom's taxonomy. So we expect them to be an ideal teacher in the classroom. But it's not working. And the community at large is feeling the heat of it. Sab tanav mein hai. There's tension in the air. And why so? Where things are going wrong? You know, we are supposed to get a B.Ed. degree, which makes us eligible to be a teacher in the school. But unfortunately, that B.Ed. degree is just a degree. That's one area to look into, which the government, the education department is trying to address. Then the second area where we are not doing justice is the school environment, the school setup. I have been a teacher for 15 years in 5 different institutes. And I haven't come across any workshop where a teacher is equipped with child psychology. एक मूवी है थ्री इडियट्स, उसमें आमिर खान कहता है कि पढ़ाएंगे कैसे, पढ़ाने का तरीका क्या होना चाहिए, ये टीचर को पता होना चाहिए.
जबरन उसके प्रोफेसर उसको कहते हैं क्या तुम ऐसे पढ़ाओगे, क्लासरूम में जब उसको खींच के लेकर जाते हैं जहाँ पे वो बोर्ड पे एक शब्द लिखता है और कहता है कि आपके पास 30 सेकंड या 20 सेकंड हैं या 60 सेकंड हैं इसका मतलब बताने के लिए, और सारे लोग किताब पलटने लगते हैं। उसके बाद जब प्रोफेसर से डांटता है कि इस शब्द का मतलब बताओ बस, और क्या तुम ऐसे पढ़ाओगे, तो उसने कहा कि पढ़ाते कैसे हैं ये तो आपको ज़्यादा अच्छे से पता होगा। और मूवी का पहला सीन जहाँ पे लैब में ये बैठे होते हैं और प्रोफेसर पूछता है डिफाइन मशीन, तो यही हालात हमारे स्कूलों के हैं। सो वी डील विद स्टूडेंट्स इन द क्लासरूम, बट डू वी नो एनीथिंग अबाउट चाइल्ड साइकोलॉजी, दैट्स अ बिग क्वेश्चन मार्क। हम सिर्फ दौड़ में हैं, दौड़े जा रहे हैं, whether it's CBSE board, whether it's ICSE board, whether it's any other board, we are not asking ourselves that why are we into teaching. We are not asking ourselves how to be a better teacher in the classroom. We are looking for short term fix. छत में लीकेज है, हर मॉनसून में बारिश में पानी सीप कर रहा है, लेकिन हम उसका शॉर्ट टर्म इलाज ढूंढ रहे हैं, और वो शॉर्ट टर्म इलाज हमें ख़त्म कर रहा है। कैसे ख़त्म कर रहा है? नाउ टेक्नोलॉजी इज एंट्रिंग इनटू द क्लासरूम, टेक्नोलॉजी हैज़ एंटर्ड इनटू द हाउस ऑफ अ चाइल्ड, एंड देयर आर कंपनीज हु हैव क्रिएटेड द एंटायर करिकुलम, डिजाइंड इट इन अ बेटर मैनर, प्रोड्यूसिंग इट ऑन द प्लेट इन अ बेटर मैनर, एंड द चाइल्ड इज बेनिफिटिंग फ्रॉम इट। एंड नाउ द सेम चाइल्ड कंपेयर्स the teaching that is being delivered through those education companies with the teacher in the classroom. तो यहां पे problem आ रही है। So are we really needed in the 21st century? क्या हमारी जरूरत है? भाई मैं तो कहता हूं है। बहुत सारे लोग कहते हैं इन देयर स्पीचेस दे मेंशन दैट टेक्नोलॉजी कैन नॉट रिप्लेस अ टीचर। आई एग्री, टेक्नोलॉजी कैन नॉट रिप्लेस अ टीचर बिकॉज टेक्नोलॉजी कैन नॉट टच द कोर ऑफ अ चाइल्ड। मैं इस फोन से घंटों बात करता हूँ, लेकिन उस तरफ कोई व्यक्ति होता है ना जिससे मैं बात करता हूँ। अगर वो व्यक्ति उस तरफ नहीं है तो फोन मुझसे नहीं बात करेगा ना, कि गूगल मुझसे कहेगा हेलो मिस्टर सिंह, हाउ इज़ योर डे, आप कैसे हैं, आपकी क्या तकलीफें हैं, हाउ कैन आई बी हेल्प टू यू, व्हाई आर यू फीलिंग सो लो। नो, टेक्नोलॉजी इज़ नॉट गोइंग टू आस्क यू दीज क्वेश्चंस। सो टेक्नोलॉजी कैन नॉट रिप्लेस अ टीचर इन द क्लासरूम। आई डू अंडरस्टैंड, आई डू एग्री, लेकिन ये जो काम टीचर का है, बच्चे के साथ कनेक्ट करे, बच्चे को समझे, क्या वो टीचर कर रहा है? सॉरी, नॉट। एंड आर वी एक्सपेक्टिंग, नाउ इफ आई आस्क एज अ प्रिंसिपल, हैव वी इक्विप्ड आवर टीचर? अनफॉर्चुनेटली नो। हमारे समाज की समस्या ये है कि हमारे पास हाथी के दांत हैं, यू नो, खाने के और दिखाने के और। सो
as per the guideline by the board, we need these many workshops, so we do it. We get the resource person, we push the resource person inside the room. The resource person comes with ready-made slides, presentation done, lesson planning done, curriculum set, get into the classroom. Hello. हमारा जो टीचर है क्या उसे बच्चे के दिमाग के बारे में पता है? Is my teacher equipped with the child's brain? Is the teacher aware the brain development that happens in the child? That part which is under the skull, how is that developing? Is my teacher aware? हम आज भी वही कर रहे हैं जो 20 साल पहले कर रहे थे, जो 40 साल पहले कर रहे थे. पढ़ो, ध्यान नहीं देते हो. आपका बच्चा के पास बहुत पोटेंशियल है. योर चाइल्ड इज नो वेरी गुड, बट अनफॉर्चुनेटली योर चाइल्ड इज नॉट एबल टू परफॉर्म. आपका बच्चा दूसरे बच्चों के साथ बहुत घुलता मिलता है, पढ़ाई पे ध्यान नहीं देता. आपका बच्चा रोज स्कूल नहीं आता है, क्लास में सोता है, बदतमीज हो गया है, हमसे जबान लड़ाता है, काम नहीं करता है. क्लास में जब मैं बोर्ड की तरफ चेहरा करता हूं या करती हूं तो पीछे से वो हंसता है. ये प्रॉब्लम्स आए क्लास में. दिस आर द प्रॉब्लम्स इनसाइड द क्लासरूम. एंड आर वी एड्रेसिंग दीज प्रॉब्लम्स? So what has technology done is slowly replacing the teacher, because teacher is losing connect with the child in the classroom. Teacher has no connect with the parent of the child. So yes, technology is going to replace us. Because if as a head of the family, if I am least bothered about my own kids in the house, about the welfare of my own family members, why will they listen to me? और भाई आज का जो टीचर है ये भी मायोपिक होता जा रहा है. और टीचर नहीं, एंटायर एजुकेशन कम्युनिटी. दिस माइंडसेट ऑफ मुझे क्या मिलेगा इस किलिंग एजुकेशन. जाने दो, ये मेरा बच्चा नहीं है, मुझे ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है. दिस काइंड ऑफ माइंडसेट इज किलिंग द एजुकेशन. तो जरूरत इस बात की है कि हम अपने टीचर्स को समझें, हम उनके साथ कनेक्ट करें. एज प्रिंसिपल वी नीड टू कनेक्ट विथ आवर टीचर्स. एज प्रिंसिपल we need to first be trained on child psychology, the development of a child's brain. Bachcha 3 saal mein, 7 saal mein, 9 saal mein, 11 saal mein, 13 saal mein, 17 saal mein kis tarike se vyavhar karega, ye hame maloom hona chahiye. Aur zahir si baat hai, ye sirf एक बार पढ़ लेने से तो होगा नहीं, बार बार पढ़ना होगा. गेट इन टच, वी नीड टू गेट ट्रेनिंग फ्रॉम चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट हु आर एक्सपर्ट एट ह्यूमन ब्रेन. वी नीड टू रीड अ लॉट एंड वी नीड टू मेक आवर टीचर्स रीड अ लॉट. पूछ लो टीचर्स से कि भाई आप कोर्स की किताबों के अलावा कोई किताब पढ़ते हो? कुछ नाम आ जाएंगे फॉरेन ऑथर्स के या इंडियन ऑथर्स के, लेकिन वो होंगी नॉवेल्स, वो होंगी फिक्शन. चाइल्ड बिहेवियर, चाइल्ड साइकोलॉजी, टीनेज ब्रेन, 15 साल में मुझे एक या दो टीचर मिले होंगे जो इस तरीके से बोलते होंगे कि भाई आई हैव स्टडीड दिस पर्टिकुलर ऑथर हु हैज़ रिटन अबाउट चाइल्ड साइकोलॉजी, चाइल्ड्स ब्रेन, चाइल्ड्स डेवलपमेंट.
अदरवाइज नो। और टीचर ऐसे हैं क्योंकि उनको जो सर्विस मिलनी चाहिए, जो लीडरशिप है, हमारे जैसे लोग हैं, हम कहीं ना कहीं गलतियां कर रहे हैं। वी नीड टू बी इक्विप्ड, वी नीड टू इक्विप आवर टीचर्स। हमें उन्हें रिसोर्स मटेरियल प्रोवाइड करना होगा, उन्हें उनके पीछे पढ़ना होगा कि आप पढ़ो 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 पढ़ो, पढ़ोगे तभी बढ़ोगे। अंटे अनलेस यू ग्रो द चाइल्ड विल नॉट ग्रो। सो इन दिस 21st सेंचुरी आई वुड रिक्वेस्ट ऑल द प्रिंसिपल्स, द एजुकेटर्स, दैट बॉस सिटिंग इन द चेयर इज नॉट गोइंग टू हेल्प। Running the curriculum, making a timetable is not going to help. We have to get into the classroom equipped. Without being equipped, entering the classroom just to find fault in that 40 minute of teaching is not going to help. We need to equip ourselves. We need to sharpen our own tools. We need to be expert at brain development of a child, and then we need to get into the classroom and help the teacher to grow. Then only technology will be assisting us in our teaching. जब तक हम हमारे teachers, जब तक हम अपने teacher से नहीं पूछना शुरू करेंगे सुबह और शाम कि आप कैसे हो, आपको कोई तकलीफ तो नहीं है, आप इस संस्था के महत्वपूर्ण सदस्य हो, यू आर इम्पोर्टेंट टू मी, यू आर इम्पोर्टेंट टू दिस ऑर्गेनाइजेशन, नोबडी इज परफेक्ट, परफेक्शन इज अ मिथ, लेट्स वर्क टुगेदर, तब तक वो टीचर क्लास में जाके बच्चों को नहीं समझेगा। हमारे इमोशंस मर रहे हैं। एज अ टीचर आई एम ओनली वरीड अबाउट माई वर्कलोड, माई डेली रूटीन, आई एम लीस्ट बॉदर्ड अबाउट पेन ऑफ अ चाइल्ड। सो द वे आउट, एज आई सेड, इक्विप योरसेल्फ, यूज दिस टाइम, द लॉकडाउन टाइम, to study about child's brain. Read as much as you can and then train your teachers. Train, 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 train and train your teachers. Give them feedback and then they will be a better person in the classroom. They will connect better with a child. And then the tantrum of child will not be a problem. Because by then we will understand that, okay, the child is behaving like this because of these all factors. Phir achhe din humare aayenge, where students will love coming to school, parents will have their trust in the teachers, and teachers will see every child as their own child. And then we will not only focus on annual report card, we will focus on holistic development of the child. Ye Bloom taxonomy, ye bade bade shabd tabhi kaam aayenge jab hum basic pe kaam karenge. Aur basic se yaad aaya, lockdown chal raha hai, koi nahi ja raha pizza khane, koi nahi ja raha hai wine ki shop pe, koi nahi ja raha hai bade bade mall se kapde khareedne. बहुत सारा व्हाट्सएप मैसेज चल रहा है और सही सीधी सी बात है भाई, जब तकलीफ होती है सबसे पहले हम दाल चावल की बात करते हैं, नून तेल की बात करते हैं। तो एजुकेशन का दाल चावल और नमक तेल जो है वो है बच्चों को समझना, उनके मस्तिष्क के विकास को समझना। तो आइए हम सब इस दिशा में आगे बढ़ते हैं। वी नीड टू मूव इन दिस पर्टिकुलर डायरेक्शन, नॉट गेट इनटू रैट रेस,
only worry about the result. Let's work on shaping the core of a child, connect with the child. As educator, let's connect with our teachers, and that will take the education system forward, and then technology will be an asset, will be a tool. Thank you.